अगर आपकी खांसी 2 दिन में ठीक नहीं हो रही तो आप ये दवा जान लें। आज बात करने वाले हैं टोरेक्स टैबलेट के बारे में, जो मुख्य रूप से सूखी खांसी, गले में जलन, एलर्जी, बहती नाक, छींक आना, आंखों से पानी आना आदि के इलाज में उपयोग की जाती है। यह सर्दी, फ्लू या एलर्जी के लक्षणों में राहत प्रदान करती है। सूखी खांसी है गले में खरांश या बलगम रहित खांसी को दबाती और राहत प्रदान करती है। छींक आना, आंखों से पानी आना, गले की खरांश, एलर्जी लक्षणों में उपयोग की जाती है। थैंक यू।